الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا إلهي جب تك میرے جسم میں میری جان رہے میرے مولا تجھ پہ صدقے کہ تیرے محبوب پہ قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں مگر یہ دعا ہے دل کی کہ دین احمد رہے اور عزت قرآن رہے یا ربی صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجع شفاعته لكل حول من الأهوال مختهم درود پاک پڑھنے سب حضرات محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے واجب الاحترام معزز حاضرین آج یہاں دنیا میں جنت کی طرف بلانے والے بھی لوگ ہیں اور جہنم کی طرف بھی بلانے والے لوگ ہیں جہنم کی طرف بلانے والے بھی اپنا پورا زور لگائے ہوئے ہیں اور جنت کی طرف بلانے والے بھی اپنا پورا زور لگائے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم دونوں سے وعدہ کیا ہے کہ میں تمہیں بھروں گا انسانوں کے ساتھ اور جنات کے ساتھ اور حدیث مبارکہ میں ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم فرمایا کہ اب تعالیٰ نے جنت اور جہنم کا فیصلہ فرما دیا جن انسانوں کو جنت میں بھیجنا ہے اس کا بھی فیصلہ ہو گیا اور جن کو جہنم میں بھیجنا ہے ان کا بھی فیصلہ ہو گیا حضرات صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے محبوب جب جنت اور جہنم کا فیصلہ ہو گیا تو پھر عمل کی کیا ضرورت ہے پھر نماز روزے کی کیا ضرورت ہے اگر جنت کا فیصلہ ہوا تو جنت میں چلے جائیں گے اگر جہنم کا فیصلہ ہوا تو جہنم میں چلے جائیں گے پھر عبادات کی اور عمل کی کیا ضرورت ہے تو اللہ کے محبوب نے فرمایا عمل میں لگے رہو جس بندے کے لیے کون سا فیصلہ ہوا ہے اس بندے کے لیے وہی عمل آسان کر دیے ہیں جس بندے کے لیے جنت کا فیصلہ اس بندے کے لیے جنت والے عمل آسان کر دیے ہیں اور جس بندے کے لیے جہنم کا فیصلہ فرمایا اس بندے کے لیے جہنم والے عمل آسان کر دیے ہیں آج ہم دوسروں پر تو فتوے لگاتے ہیں جی یہ اللہ کیویں بخشے گا اپنا آپ بھی دیکھیں اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ ہم کدھر جا رہے ہیں ہمارے کرتوت کیا ہیں ہمارے اعمال کیا ہیں اپنا آپ بھی دیکھیں رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر نہ تھی اپنے گناہوں پہ نظر اور پڑی جب اپنے گناہوں پہ نظر دنیا میں کوئی بھی گناہ گار نہ رہا لوگوں کو بیٹھے فتوے دے رہے ہیں کہ فلانا جہنمی ہے فلانا کافر ہے فلانا گستاخ ہے فلانا بھائی اپنا آپ کو دیکھو کہ آپ کیا ہیں آپ کس طرف ہیں
मेरे मोहतरम सामीन, अल्लाह ताला ने जिनको जन्नत में भेजना है उनके लिए जन्नत वाले आमाल आसान कर दिए, और जिनको जहन्नम में भेजना है उनके लिए जहन्नम वाले आमाल आसान कर दिए। जो जन्नत वाले आमाल में लगा हुआ है, आप जितना मर्जी जोर लगा लें कि तुम जहन्नम वाले काम करो, वो कभी नहीं करेगा। एक आदमी जो रिस्क हलाल का एहतमाम करता है, आप जोर लगा लें कि खंजीर खाओ, वो कभी नहीं खाएगा। कौन जी खाएगा? दोनों भी खाएगा, ये पीछे वाले भी दोनों खाएगा, वो खाएगा ही नहीं। एक आदमी जो रिस्क हलाल की कोशिश करता है, वो सूद कभी नहीं खाएगा, सूदी कारोबार नहीं करेगा, सूदी मामला नहीं करेगा, बैंकों से लिमिट नहीं लेगा। क्यों? उसको पता है कि अल्लाह उस रसूल के साथ ऐलान जंग है। सूद लेना देना ये जहन्नमियों का काम है, जिन्नियों का इससे कोई लेना देना नहीं। अल्लाह ताला ने जिसके लिए जन्नत को आसान किया, उसके लिए जन्नत वाले आमाल भी आसान कर दिए। जिसके लिए जन्नत का फैसला किया है, उसके लिए जन्नत के आमाल भी आसान कर दिए। उसके लिए नमाज पढ़ना आसान है, उसके लिए रोज़ा रखना आसान है, उसके लिए हज करना आसान है, उसके लिए ज़कात देना आसान है, उसके लिए उशर देना आसान है, उसके लिए राह खुदा में देना आसान है, उसके लिए जिक्र अज़कार करना आसान है, उसके लिए कुरान की तिलावत करना आसान है, उसके लिए हुजूर अलैहिस्सलाम की इत्तबा करना बहुत आसान है। क्यों? अल्लाह ने इस बंदे के लिए जन्नत का फैसला किया है और इसके लिए जन्नत के आमाल को भी आसान कर दिया। और जिसके लिए हक ताला ने जहन्नम का फैसला किया, वो मजे से सूद खाएगा और दलाल भी देगा। सूद के बगैर तो हमारी मशीन भी चलती, हराम खाएगा, हलाल और हराम की तमीज नहीं करेगा, वो बेटियों का हक खाएगा, वो यतीम भतीजों का हक खाएगा, वो दूसरों की जमीन गसब करेगा, वो दूसरों का पैसा हड़प करेगा, माल हराम तरीके से कमाएगा, रिश्वत लेना देना उसके लिए मामूली काम है, मिलावट करना, दो नंबरी करना, गलत बयानी करना, लोगों को धोखा देना, ये सारे जहन्नम वाले काम है, और वो उस बंदे के लिए अल्लाह ने आसान कर दिए जिसके लिए हक ताला ने जहन्नम का फैसला कर दिया। तो मेरे मोहतरम सामीन, जन्नत की आवाज लगाने वाले भी हैं और जहन्नम की आवाज लगाने वाले भी बुला रहे हैं जहन्नम की तरफ, फहाशी फैला रहे हैं, उरियानी फैला रहे हैं, बदकारी फैला रहे हैं। और कुरान पाक में फरमाया, जो ईमान वालों में बेहयाई फैलाए, कयामत के दिन उनको दुगना अज़ाब दिया जाएगा। जो फहाशी फैलाए, ज़िना फैलाए, कयामत के दिन दुगना अज़ाब। इसलिए मैं आप हज़रात से भी दरख्वास्त करूंगा, सोशल मीडिया के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर बिलखसूस औरतों की नंगी तस्वीरें शेयर करना, ये सब बेहयाई के जुमरे में आएगा, फहाशी फैलाने के जुमरे में आएगा। आप फहाशी फैलाने वाले बनेंगे अगर आप गाने शेयर कर रहे हैं, आप औरतों की तस्वीरें शेयर कर रहे हैं, आप अगर ऐसी गंदी जिना की बातें शेयर कर रहे हैं, तो याद रखें आप भी फहाशी फैलाने वालों में से हैं। और कुरान कहता है ऐसे लोगों को क़यामत के दिन दुगना अज़ाब होगा। तो जहन्नम की तरफ बुलाने वाले भी बुला रहे हैं, शराब की तरफ बुलाने वाले बुला रहे हैं, आ जाओ, जिना की तरफ बुलाने वाले भी बुला रहे हैं, सूद की तरफ बुलाने वाले, अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी की तरफ बुलाने वाले बुला रहे हैं आपको सुबह शाम। और इंसान की फितरत है, कान खोल के सुन लो, गुनाह पर तबीयत खुद ब खुद चलती है और नेकी पर तबीयत को लाना पड़ता है। गुनाह पर खुद ब खुद चलेगी तबीयत। आप किसी चौक में बैठे हैं, किसी उल्टे काम के लिए आप उठे, जी मैंने ये गलत काम करना है, आओ मेरे साथ, 20 बंदे आपके साथ उठ खड़े हो, चलो भी चल, शाबाश, हम भी तेरे साथ हैं, को तोड़ फोड़ करनी है, हम भी तेरे साथ हैं, ड्रामा देखने जाना है जी, फिल्म देखने जाना है, स्टेज ड्रामा देख, और साथ है सब, चल भी चल, मुझे भी ले चल। अगर आप कहें जी आओ जी उठे नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद से चले, भाजी तुम पढ़ आओ तो साढ़े लिए दुआ करो जी, बस तो जी ऐसे बोलो भाई।
और मैं पहली अलामत ये है, राह खुदा में माल खर्च करेगा मौला की रजा के लिए।
ये जन्नती लोगों की अल्लाह निशानियां बयान कर रहे हैं, जिनके लिए जन्नत को वाजिब कर दिया, जिनका नाम जन्नतियों की लिस्ट में आ गया। ये चीजें इसलिए बयान की जा रही हैं, अगर तो आपके अंदर मौजूद है तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, और अगर मौजूद नहीं तो इसकी फिक्र करें कि हम अपने अंदर ये चीजें पैदा करें। मैं वो किस्सा कहानी नहीं सुना रहा, आपको कुरान सुना रहा। तो फरमाया कि अम्मा मन आता, हमने माल दिया हमारी राह में खर्च कर रहा है, हमें खुश करने के लिए खर्च कर रहा है, दुनिया के लिए नहीं, दिखलावे के लिए नहीं, नमूदो नुमाइश के लिए नहीं, वाह वाह और बल्ले बल्ले के लिए नहीं, बल्कि किसके लिए? बोलो किसके लिए? मौला के लिए। मौला राजी हो जाए, मेरा अल्लाह खुश हो जाए, इसलिए माल खर्च कर रहा है। और आगे फरमाया वत्तका और मुत्तकी भी है, परहेजगार भी है। आज हम कहते हैं ना जी, आ जाओ अल्लाह की दोस्ती हासिल करो, तकवा किसी को नहीं जी, बात जी मौलिसा नमाज रोजा ही काफी है। खाली नमाज रोजे से बात नहीं बनेगी, याद रखना, खाली नमाज से बात नहीं बनेगी जब तक तकवा की जिंदगी से आप नहीं करोगे। एक लफ्ज हमारे यहाँ बोला जाता है, ऐ बंदा बड़ा नमाजी मुतकी परहेजगार, नमाजी परहेजगार, ये लफ्ज बोला जाता है, नमाजी है परहेजगार नहीं। परहेजगार किसको कहते हैं? जो गुनाहों से बचे। तो किससे बचे? अपना शुगर का कोई मरीज है तो आप उसको कहते हैं जी इलाज भी करें और परहेज भी करें। अब वो परहेज करता ही नहीं, कोई मीठा छोड़ता ही नहीं, जहां मौका मिलता है खूब रगड़ा लगाता है, तो आप क्या कहेंगे? ये बद परहेज आदमी है, कहेंगे या नहीं कहेंगे? डॉक्टर हकीम कहेंगे जनाब आपकी बीमारी का दुनिया में कहीं भी इलाज नहीं है, जितना मर्जी आप मेडिसिन खा लें आपकी शुगर लेवल ये कंट्रोल में नहीं रहेगा, इसलिए कि आप परहेज नहीं करते। जब तक आप परहेज नहीं करेंगे आपका शुगर लेवल ये कंट्रोल पे नहीं आना। तो बिल्कुल इसी तरह जन्नत उसी वक्त वाजिब होगी जब इंसान मुत्तकी बनता है, परहेजगार बनता है, कभी अल्लाह के डर से गुनाह छोड़ता है और कभी मौला की मोहब्बत में गुनाह छोड़ता है। और कुरान पाक में फरमाया अल्लाह फरमाते मैंने तो जन्नत बनाई मुत्तकीन के लिए, जिन्होंने तकवा इख्तियार किया, परहेजगारी इख्तियार की, मेरा डर अपने दिल में पैदा किया, मेरी मोहब्बत अपने दिल में पैदा की। अल्लाह फरमाते मैंने तो ऐसे लोगों के लिए जन्नत तैयार कर रखी है। हम ताला फरमा रखे उद्दत लिल मुत्तकीन, हमने जन्नत को तैयार किया मुत्तकीन के लिए। तो मुत्तकी आप उस वक्त बनेंगे जब आप नमाज पढ़ने के साथ साथ गुनाहों से बचें, झूठ से बचें, गलत बयानी से बचे, मिलावट से बचे, धोखे से बचे, फरार से बचे। बहुत से लोगों ने ये समझ रखा है बस नमाज दीन है और कारोबार जो है ये दुनिया है, ये खूब रगड़े लगाओ, अल्लाह की मखलूक को खूब धोखे दो, खूब लूटो, नजायज मुनाफा, जखीरा अंदोजी, सारे काम करो, कोई बात नहीं ये दुनिया है। पता नहीं किस जाहिल ने ये सबक समझाया, हालांकि ये भी दीन है इस्लामी तिजारत। फरमाया जो सच्चा दयानतदार ताजर है अल्लाह क़यामत के दिन उसको नबियों की सफ़ों में खड़ा फरमाएंगे। तो भाई ये दुनिया नहीं, ये भी दीन है, और मुसलमान का काम नहीं है धोखा देना, वो तो सच बोलता है, दयानत है इसके अंदर। फरमाते हैं हमने माल दौलत दिया, इसने हमारी राह में हमारी खुशनूदी के लिए खर्च किया और तकवा की जिंदगी इख्तियार की, हमारे डर की वजह से बहुत से गुनाह छोड़ दिए, बहुत कुछ करना चाहता था, बहुत से नफे बहुत से फायदे, अब ताला फरमाते हैं सिर्फ मेरे डर की वजह से छोड़ दिए। ये है तकवा की जिंदगी। वसद्दका बिल्हुस्ना, और फरमाया कि अच्छाई की उसने तस्दीक की है, इस्लाम की तस्दीक की, और इस्लाम के जितने भी अहकाम हैं सब की उसने दिल से तस्दीक की है, सब की उसने दिल से इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब, जुबान से इकरार और दिल से तस्दीक है इसकी, और इस्लाम के किसी हुक्म को उसने गलत नहीं कहा। आज अच्छे भले लोग कह देते हैं इस्लामी सजाएं जो हैं ये बड़ी सख्त है, क्यों कहते हो? ये तो अल्लाह का कानून है, और जो मौलवी बड़े सख्त हैं तो मौलवी बेचारे क्या सख्त हैं, वो तो वही बताएंगे जो कानून है, जो अल्लाह का हुक्म है वही बताएंगे।
और भी थोड़ी सख्त है। वो जी पीर साहब बड़े सख्त है, क्या सख्ती है जी? वो तो जी ये बताते हैं, वो करते हैं जी, वो जी ये तो बड़ी सख्ती है। अभी जैसे मुफ्ती साहब बता रहे थे खिज़र अलैहि सलाम और मूसा अलैहि सलाम का वाकया, उन्होंने शर्त लगाई सवाल नहीं करना मैं जो भी करूँगा, क्योंकि उमूर तकवीनियाँ उनके पास थे, उमूर शरिया और उमूर तकवीनियाँ। मूसा अलैहि सलाम उमूर शरिया के नबी हैं और खिज़र अलैहि सलाम उमूर तकवीनियाँ के नबी हैं। आज जिसको वो मजजूब कहते हैं, लोग मजजूबों को ढूंढते फिरते हैं। हज़रत आमिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मजजूब खुद कामल होता है लेकिन किसी को कामल नहीं कर सकता, और फरमाया जो उमूर शरिया का पाबंद है वो खुद भी कामल है और जो उसकी सोबत में आता है उसको भी कामल कर देता है। अब देखो खिज़र अलैहि सलाम उमूर तकवीनिया के नबी हैं, लेकिन उमूर तकवीनिया मूसा अलैहि सलाम को नहीं सिखा सके, उनको वो उलूम नहीं दे सके, दे नहीं सकते, ये उनके साथ खास हैं। और मूसा अलैहि सलाम के पास उमूर शरिया है, जो भी उनकी ताबेदारी करेगा, जो भी उनके पीछे चलेगा, उनके उस दौर के अंदर जो उनकी उम्मत थी जिसने भी ताबेदारी की वो सीधा जन्नत में गया। उमूर तकवीनिया में वो जो पैगंबर हैं या अल्लाह के जो भी बंदे हैं, मजाजीब की पुरसरार दुनिया मजलूबों की भी